हेलो फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? मैं बहुत अच्छी हूँ। उम्मीद करती हूँ आप सब भी अच्छे होंगे। आपको याद होगा मैंने पिछले एक ब्लॉग में आपको एक यहाँ पे जो ये जो लगा हुआ है सब सब्जी वगैरह मैंने आपको दिखाया था। यहाँ पे एक और पेड़ था जिसका अजान हो रहा है। हाँ, तो मैं क्या बोल रही थी कि वो जो पेड़ दिखाया था आपको खांसी वाला, जिसके पत्ते से वो खांसी चलता है। फ़िलहाल मनहत को बहुत ज़्यादा खांसी, उसका तबीयत बहुत ख़राब था अभी, लेकिन खांसी उसको ज़्यादा है। तो मैं सोच रही हूँ वही मैं उसका आपको दिखाती हूँ, वो पत्ते का रस निकाल के कैसे बनाते हैं। चलिए दिखाती हूँ। मेरा बताओ कहाँ पे है वो पेड़? यहाँ पर है। कौन सा है? ये। अच्छा, तोड़ो। ये भी तोड़ ले। है छोटा। हाँ, चलो चलो चलते हैं, आ जाओ। चलो। वेरी गुड। हंस के दिखाओ, हंस के दिखाओ, ऐसे करो। ये जो लास्ट में हमने पत्ते को तोड़ के इसका रस निकाला था, ये जो इसका बचा हुआ ये पार्ट है, इसको हम फेस पे भी लगा सकते हैं क्योंकि इससे छाइयाँ वगैरह साफ़ होती हैं इससे। इसलिए मैंने इसको फेस पे क्लीन किया है इसको।